हेलो एवरीवन। देखिए आज मम्मी को हम मछली ला कर दे दिए हैं। बेचारी को बहुत प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि मछली आता भी है तो हाँ छोटा छोटा है ना, आता भी है तो कटा हुआ आता है। अब बहुत दिन हो गया मम्मी को काटे हुए कुछ भी करे हुए, तो कुछ प्रॉब्लम हो रहे हैं करने में। ये अपना तालाब का मछली है। तालाब का ऐसा मछली आया ना कि कुछ निकला ही नहीं। वो निकला भी तो पीछे दिखाई दे रहा होगा आप लोग को, 3 पीस वही बड़ा बड़ा है, थोड़ा नॉर्मल, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो मम्मी मम्मी हाँ बोलो। कुछ बोलना चाहती हैं मछली के बारे में? बहुत दिन से बोल रही थी छोटा मछली खाएंगे। हाँ आज छोटा मछली ले आए राजा। ओके ठीक है, फिर बना मिलते हैं बनने के बाद। ओके बाय बाय।